नमस्कार दोस्तों। जिन लोगों को सर्दी खांसी जुकाम रहता है भाई, परेशान है दवा खा खा के, ऐसे लोगों के लिए आपको करना क्या है, 2 लहसुन की कली लेनी है। इन्हें अच्छी तरह कूटना है। जब ये कूट जाए आपको 1 गिलास पानी लेना है, उसमें ये डाल देनी है और आधा चम्मच आपको ये हल्दी, आधा चम्मच आपको हल्दी डालनी है और घोलनी है। और ये ध्यान रखना कि पानी गुनगुना होना चाहिए। तो आप उसे ले रात को लेटने सोने से पहले, तो सुबह तक आपकी जो सर्दी खांसी जुकाम है ये बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। भाई हमारी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, पसंद आए तो लाइक कीजिए। धन्यवाद।